तो सबसे पहले जैसे मैं अपने सेटअप में आता हूँ, सेटअप में आने के बाद सबसे पहले मैं अपने बर्ड्स को पानी देता हूँ। पानी देने के बाद ये ओपन एरिया में पानी देने के बाद सभी बर्ड्स को सबसे पहले पानी देता हूँ। पानी देने के बाद इनकी सीड्स रेडी करता हूँ। 21 टाइप ऑफ सीड यूज़ करता हूँ मैं। उसके बाद इसमें थोड़ी सनफ्लावर बीन्स ऐड करने के बाद इन सभी बर्ड्स को देने के बाद देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से खा रहे हैं हमारे बर्ड्स। इसकी वजह से हमारे बर्ड्स बहुत ही हेल्दी रहते हैं। यहाँ पे बजीज़ को देंगे, लव बर्ड्स को भी देने के बाद ओपन एरिया में रख देते हैं। ओपन एरिया में भी सभी बर्ड्स खाने लगे। अपने बच्चों को फीड कराने के लिए हमारे बजीज़ बर्ड भी खाने लगे। तो हम अब सबसे पहले अपने कॉकटेल के लिए हैंड फीडिंग बनाएंगे। इससे हमारी हैंड